ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਕਸੀਨ ਖਤਮ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਆਏ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਗੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਮੰਗਲਵਾਰ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਇਓ ਐਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਖਰਚ ਕੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈਏ ਬਾਰ ਬਾਰ ਗਰੀਬ ਲੋਕੀ ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਕੱਲ ਤੱਕ ਤੇ ਸਪਲਾਈ ਸੀਗੀ ਕੱਲ ਤੱਕ ਤੇ ਲੱਗਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਸੀ ਉਸਨੂੰ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਸੇਜ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ 8 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੈਕਸੀਨ ਲੈ ਲਓਗੇ ਅਤੇ ਹੋਪਫੁਲੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਫਿਰ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਇੰਬੈਲੈਂਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ 2-3 ਹਜ਼ਾਰ ਵੈਕਸੀਨ ਦਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਸਟੇਟ ਵੱਲੋਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਵੈਕਸੀਨ ਹੈ ਉਹ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਹੈ ਆਲਰੇਡੀ ਸਾਡਾ ਵਹੀਕਲ ਮਾਰਨਿੰਗ ਗਿਆ ਅਤੇ ਆਫਟਰਨੂਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵੈਰੀ ਗੈਟਿੰਗ ਵੈਕਸੀਨ आज हम पहुंचे हैं जलियांवाला बाग मेमोरियल सिविल हॉस्पिटल में। आपको बता दें कि यहां पर कोरोना के मरीजों को वैक्सीनेशन लगाई जा रही है, लेकिन कोरोना के भी वैक्सीन खत्म हो चुकी है। गेट के बाहर लिख दिया गया है कि यहां पर कोरोना की वैक्सीन खत्म हो चुकी है। और आपको ये बता दें कि लगातार कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। ये देखिए, यहाँ पर अस्पताल प्रशासन की ओर से ये लिख दिया गया है कि स्टॉक दी उपलब्धता ना होने कारण कोविड-19 टीकाकरण केंद्र अस्थायी तौर पर टीकाकरण रोका गया है। जल्दी वैक्सीन ऑन दी संभावना है, खेचल लई माफी। हम अब आपको ले चलेंगे वहां पर जहां पर कोविड के इंजेक्शन लगते हैं। हम आपको ये भी बता दें कि ये देखिए, आप देख सकते हैं कि कोरोना के सैंपल देने के लिए लोग यहां पर लगातार आ रहे हैं। कई अस्पतालों में जगह नहीं बची है। लगातार सरकारें कह रही हैं कि आपको अपना ध्यान खुद रखना है। हम आपको ले चलते हैं वहाँ पर जहाँ पर कोरोना की वैक्सीन लगती है लोगों को। आखिरकार ये वैक्सीन क्यों ख़त्म हुई है, हम अधिकारियों से भी बात करेंगे। ये देखिए, ये कोविड वैक्सीनेशन रूम बनाया गया है सिविल हॉस्पिटल में। यहाँ पर कोरोना की वैक्सीन खत्म हो चुकी है। ये वेटिंग एरिया ये भी खाली पड़ा हुआ है, हम आपको दिखाएंगे। ये वेटिंग एरिया देखिए बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। आज कुछ लोग यहाँ पर आए थे लेकिन वैक्सीनेशन ना होने के कारण वापस लौट गए हैं। हम अब बात करेंगे यहाँ पर जो स्टाफ मौजूद हैं उनके साथ। मैडम, आप थोड़ी ड्यूटी थी, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ? ਨਰਿੰਦਰ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ। ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਆਏ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ। ਟੀਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ? ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਆਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕਪੁਰੇ ਤੋਂ ਜੀ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਕਸੀਨ ਖਤਮ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਆਏ ਹੋ? ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਗੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਮੰਗਲਵਾਰ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਇਓ। ਐਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਖਰਚ ਕੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈਏ ਬਾਰ ਬਾਰ ਗਰੀਬ ਲੋਕੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪਹਿਲਾ ਟੀਕਾ ਕਦੋਂ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਪਹਿਲਾਂ ਲਗਵਾਇਆ ਸੀ। ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ? ਅੱਜ 45 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੂਸਰਾ ਟੀਕਾ ਲਵਾਉਣ ਆਏ ਹੋ? ਲਵਾਏ ਸੀ ਮੈਂ 28 ਦਿਨ ਹੋਏ ਉਦੋਂ ਆਈ ਸੀਗੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ? ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਇਓ, 6 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋਣਗੇ ਫਿਰ ਲਗਾਇਓ। ਅੱਜ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਕਸੀਨ ਖਤਮ ਹੋਇਆ। ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵੈਕਸੀਨ ਫ੍ਰੀ ਲਗਾਓ ਲਗਾਓ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ? ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਰੋਜ਼ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਲਵਾਉਣ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਕੱਲ੍ਹ 285 ਲੱਗੇ ਆ। ਅਤੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਕਿੰਨੇ ਟੀਕੇ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਇੱਥੇ? ਅਬਵ 14,000 ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ। 20,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ? 14,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ। ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਕਿਆ ਮਤਲਬ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆਰਡਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕੁਛ ਕਿਉਂ ਖਤਮ ਹੈ? ਪਿੱਛੇ ਸਟੋਕ ਹੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਹੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪਹਿਲੇ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ 285 ਲੱਗੇ ਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋਇਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਸਟੋਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਆਪਣਾ। ਅੱਛਾ, ਸਾਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੁਛ ਜਿਹੜੀ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈਗੀ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਖਰਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਨੋਰਮਸ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਵਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਬਿਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਰੂਮ 'ਚ, ਦੀਆਂ ਹੁਣ ਕੋਈ ਬੈਠਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਵੀ ਬਿਠਾ, ਆਪਾਂ 30 ਮਿੰਟ ਵੇਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਹਰੇਕ ਕੋ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਪਰ ਲੋਕ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ। ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਪਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਬਿਠਾਉਂਦੇ। 30 ਮਿੰਟ ਦਾ ਕਿਹਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵਾ ਕਿ 30 ਮਿੰਟ ਬਹਿ ਕੇ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵੀ ਕਦੋਂ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗੀ? ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਆ ਜਾਏਗੀ। देखिए, इनका कहना है कि वैक्सीनेशन ख़त्म है, हर अभी तक यहाँ पर 14,000 लोगों को इंजेक्शन लगाए जा चुके हैं। अब हम बात करेंगे अधिकारियों के साथ, आखिरकार उनका क्या कहना है। अब आपको ऑब्जर्वेशन रूम, पहले लोगों को यह कहा जाता था इस इंजेक्शन लगवाने के बाद इस ऑब्जर्वेशन रूम में बैठना है, लेकिन लोग मानते नहीं। वैक्सीनेशन लगवाने के बाद घरों को जाने की करते हैं। हमारे साथ हैं सिविल अस्पताल के सीनियर मेडिकल अधिकारी डॉक्टर चंद्रमोहन, से बात करते हैं। डॉक्टर साहब, कोवाशील्ड की वैक्सीन खत्म हो चुकी है, पहले कोवैक्सीन खत्म होती है फिर कोवाशील्ड खत्म हो जाती है, लोग काफ़ी परेशान हैं। देखो, साड़ी कल तक तो सप्लाई सी, कल तक तो लगती रही है। आज का दिन जी सू सप्लाई नहीं मिली सिविल सर्जन ऑफिस तो, पर हूँ मैसेज ग्रुप से आ गया भी कल सवेरे 8 बजे तुम वैक्सीन ले लो।
तो होपफुली कल तो फिर स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक वैक्सीनेशन देखने अभी काफ़ी ख़राब हो रही है कई जगह पर, तो सिविल हॉस्पिटल ख़राब ना हो, क्या उपराले किए गए? नहीं, वेस्टेज साड़ी तो बिल्कुल मिनीमल हैगी है जी, असी तो ऑलमोस्ट साड़ी तो 0% वेस्टेज जा रही है, तो पूरा ध्यान किया जा रहा भी कोई भी चीज़ वेस्ट ना हो। ईवन एंड तो जिवें 6:30-6:30 तो बाद जो हों उदों भी इन्हों कंस्ट्रक्शन हैगी है कि सारे बेनीफिशरी इकट्ठे करके फिर ही वायल खोली जाए ता कि वेस्ट ना हो। शुरू सवेर तो इस तरह करते हैं जो टाइम खत्म होने वाला 4 घंटे लिए असं एक वायल यूज कर रहे हैं ना, तो 4 घंटे जो क्योंकि फ्लो साढ़ा तो 350-400 रोज़ की वैक्सीन होंगी है, सवेरे तो जरा मतलब दोपहर टाइम तक तो असी वेट नहीं कराई दी पेशेंट को, क्योंकि वो फ्लो बनया हों ऑलमोस्ट वेटिंग हों ही है। इन्हें शाम के टाइम इन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है भी जो पूरे बेनीफिशरी इकट्ठे हो तो उदों आप वायल खोल के वेस्टेज मिनीमल हो। पहले तो एक गाइडलाइन सगिया भी जिन्होंने वैक्सीनेशन लगनी है वो ऑब्जरवेशन रूम च बैठे 1/2 घंटा, पर लोग हम मान रहे नहीं, फॉलो नहीं करते। कोशिश तो पूरी है जी भी ऑब्जरवेशन रूम च बह के जान। ठीक है डॉक्टर, जिम्मे ऑक्सीजन की बड़ी शॉर्टेज है, भले ही इतने सिविल हॉस्पिटल कोविड के मरीजों का ट्रीटमेंट नहीं किया जा रहा, पर होर पेशेंट तो आते हैं, ऑक्सीजन की सप्लाई की घटते नहीं? तो नहीं, इस वेल साढ़े को सिलेंडर तो है, बाकी अज ACS साहब का आया भी जोड़े ऑक्सीजन कंसनट्रेटर है वो थोड़े लोन बेसिस से मेडिकल कॉलेज भेजने की डिमांड आई है, उसी मीटिंग चल रही है। उस जो थोड़े को एक्सट्रा पे उन्होंने कितने होर भेजन की गल की जा रही, क्योंकि उसे मतलब अही इंस्टॉल किए हुए हैं, पर अपने जिते स्पेयर हो सकता जिमें गायनी ओटी 3 लगे हैं उत्थे एक स्पेयर कर लिए, निकू च जरा बच्चों का यूनिट उतों एक स्पेयर कर दी है, ट्रोमा वार्ड से 2 स्पेयर कर दी है। रोज़ थोड़ी ऑक्सीजन कितनी रिक्वायरमेंट इतने? 28-29 सिलेंडर आते जी, रोज आते हैं मतलब आते जो खत्म हो जाते फिल करा ले। सप्लाई आ रही है नॉर्मल के फिलहाल रुकी हुई है? इस वेल कोई नहीं हैगी, कमी नहीं हैगी साढ़े को, ठीक हैगी जो डिमांड भेज दो मिल जाती तुम इस वे हैगी है साढ़े को। इनका कहना है कि कोवाशील्ड की वैक्सीन खत्म हो चुकी है, अधिकारियों को बता दिया गया इस बारे में, उम्मीद की जा रही है कल सुबह 8 बजे इनको वैक्सीनेशन मिल जाएगी, तब लोगों को शुरू हो वैक्सीनेशन लगाना शुरू कर दी जाएगी। अब हम बात करेंगे सिविल सर्जन डॉक्टर चरणजीत सिंह के साथ, उनका क्या कहना है। हमारे साथ हैं अमृतसर के सिविल सर्जन डॉक्टर चरणजीत सिंह, इनसे बात करते हैं कि आखिरकार कोरोना की वैक्सीन खत्म होने के कारण क्या है। सत श्री अकाल डॉक्टर। सत श्री अकाल सर। डॉक्टर साहब, जी कोरोना की वैक्सीन लग रही थी वैक्सीन खत्म है जी, तो क्या शॉर्टेज है तो की या असी मेनटेन नहीं कर पाए स्टॉक जी? नहीं नहीं, स्टॉक पूरा मेनटेन्ड है, ईवन जो ईवन पोर्टल हैगा वो असी डेली अपडेट कर रहे हैं, तो जोड़ा साडा अमृतसर का स्टॉक आ स्टेट का स्टॉक आ बिल्कुल टैली कर रहे हैं जी, वो जो इनफॉर्मेशन शेयर होती है स्टॉक की अमृतसर तो स्टेट की वी आर एट द सेम पेज। जी जी वैक्सीन की अवेलेबिलिटी आ सच जी है ये थोड़ी स्टेट लैवल तो ही सानू जी है डिस्ट्रीब्यूशन जी है वो मुताबिक जी है कोई नंबर ऑफ जरा एवरेज जी वैक्सीनेशन दी जा रही है, जिस तरह साढ़ा 6-7 हज़ार नॉर्मल जी वैक्सीनेशन स्टेटस चल रहा है जी, पर कई बार सडनली जिवें ज़्यादा कैंप असं ऑर्गनाइज करते हैं तो वैक्सीनेशन जी है वो सडनली पिछे जे डे बिफोर यस्टरडे वो अराउंड 10 हज़ार के करीब 93 वैक्सीन जी साड़ी हो गई सी जी, वो इस तरह जदों कभी इम्बैलेंस हो जाता 2-3 हज़ार वैक्सीन का तो उदों थोड़ी जी शॉर्टेज महसूस होती है, पर स्टेट वालों नाल दी नाल जी सप्लाई का इंतजाम किया है, अज भी जी साड़ी वैक्सीन है वो स्टेट तो सानू मिल जानी है, ऑलरेडी साडा व्हीकल मॉर्निंग गया तो आफ्टरनून वी वर गैटिंग वैक्सीन। डॉक्टर साहब, किन्ने सेंटर से वैक्सीनेशन लगाई जा रही है तो रोज़ किन्ने लोगों को वैक्सीन लग रही है जी? वैक्सीन जिस तरह साढ़े टोटल 235 सरकारी सेंटर है तो 76 जो 76 सेंटर आ वो प्राइवेट सेंटर है, तो असी सारे सेंटर जो सैशन क्रिएट करते हैं, बाकी जो प्राइवेट सैशन ने दे आर इंडिपेंडेंट सेंटर, मतलब वो डिपेंडिंग अपॉन दी देयर फुटफॉल एंड अवेलेबिलिटी वो सैशन क्रिएट करते हैं, पर जो गवर्नमेंट के 235 से 235 सैशन है भावें वह मेडिकल कॉलेज आ भावें वह SGRD है भावें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल साढ़िया सारिया जो 45 PSC है तो 147 जी सा जिते साढ़े CHO बैठते हैं जी, वो हर लैवल से जरा वैक्सीनेशन जी है वो डेली सैशन साइड बनती है। तो डॉक्टर साहब, जिमें पहले बहुत गंभीरता दिखा रहा है हेल्थ डिपार्टमेंट जी, वैक्सीन लगती थी उन्होंने 1/2 घंटा ऑब्जरवेशन भी रखे जाता है लोगों मरीजों को, हम सर वो वाले नॉर्म्स खत्म होते जा रहे हैं, क्या रीज़न है? नहीं देखो जी, हदायत उही ने सेम हदायत है
कि अद्धा घंटा ऑब्जरवेशन में रहो। कई बार लोग जो कैंप्स होंगे पैरीफ्री से कई बार लोगों वालों भी जरा कालापन थोड़ा जहा जाता, पर साडे वालों जिन्हें हिदायत ने मैडिकल अफसर तो एस एम ओ न यही हिदायत ने कि अद्धा घंटा जरा है वो जो वैक्सीनेशन के बाद बंदे वेट कर। उम्मीद की जा सकती भी अज तुहाडे को वैक्सीनेशन आ जाएगी तो कल मॉर्निंग तो लगी? हाँ बिल्कुल जी बिल्कुल, वैक्सीन जी है कल भी साडे वीसी हुई सी ते उस विच होया सी कि वैक्सीन अज आ रही है तो व्हीकल अब मॉर्निंग चला गया तो अज शाम तक जी वैक्सीनेशन है वैक्सीन सानू अवेलेबल हो जाएगी। तो डॉक्टर साहब कुछ होर कहना चाहो? नहीं वैक्सीन बारे तो मैं सारे यही अपील करांगा अमृतसर वासियों कि पहले जी सा वेव सी करोना की उदों साढ़े को सिर्फ मास्क सीगा सोशल डिस्टेंसिंग सी ते हाइजीन या सैनिटेशन दे हथियार जिवें कहां कहना चाहवांगा, पर हुण साढ़े को एक बड़ी वड्डा यह जी लड़ाई चल रही है उस हथियार साडा वैक्सीन हैगा ते वैक्सीन जी वध तो वध लोगों नूं जिहड़े एज ग्रुप के मुताबिक हैगी लगवानी चाहिए है। तो हुण अमृतसर विच तकरीबन 2.5 लाख तो वध लोगों जी वैक्सीन लग चुकी है तो जी लोगों में पहले जो तो स्टार्ट हुई है खदशा सी जी यदा कोई रिएक्शन हो सकता जां कोई नुकसान हो सकता इस तरह दियां कोई अफवाहां सीगियां, पर पहला भी असी कहा सीगा कि ये बिल्कुल बेबुनियाद अफवाहां ने। तो हुण भी जिहड़ा 2.5 लाख बंदे नूं अमृतसर वैक्सीन लगी है वो सारे तंदुरुस्त ने, किसी नूं कोई तकलीफ नहीं हैगी। इस करके सारे नूं ये अपील है कि वैक्सीनेशन जी है तुसीं जरूर लगवाओ। तो डॉक्टर ऑर्डर आ गए तो 1 तरीक तो 18 साल तो प्लस भी लगन गए जी? वो ऑलरेडी मीडिया में जो है नैशनल मीडिया में गल आ गई है तो वी विल बी गैटिंग ऑर्डर आलसो तो वी विल बी स्टार्टिंग वैक्सीन फ्रॉम फर्स्ट फॉर एज ग्रुप ऑफ 18 एंड अबव। धन्यवाद हमारे साथ बात करने के लिए। तो डॉक्टर चरणजीत सिंह सिविल सर्जन अमृतसर का कहना है कि पीछे से ही दिक्कत आ रही है, वैक्सीनेशन नहीं आ रही, लेकिन उम्मीद की जा रही है आज शाम तक वैक्सीनेशन पहुंच जाएगी और कल सुबह लोगों को ये वैक्सीनेशन लगनी शुरू हो जाएगी। अमृतसर से D4 News के लिए दीपक भंडारी की खास रिपोर्ट।